Hello students, welcome to Knowledge Viewpoint. So this is Anmol Bansal and this is class 3rd series, and today we will do poem Tommy's Five Senses. So take out your books and page number 60. So here on this page you have poem Tommy's Five Senses. So let us read. Tommy's ears help him to hear and keep his balance too. तो जो टॉमी के ईयर्स हैं वो उसे सुनने में मदद करते हैं और उसका बैलेंस भी बना के रखते हैं. टॉमीज आईज हेल्प हिम सी इफ समथिंग्स रेड और ब्लू. तो जो टॉमी की आईज हैं वो उसे देखने में मदद करती हैं कि कुछ रेड है या ब्लू है, मतलब हमें डिफरेंट कलर्स हमें पता चलते हैं हमारी आईज से. टॉमीज हैंड हेल्प्स हिम टच एंड नो जस्ट हाउ थिंग्स फील. और टॉमी के जो हैंड्स हैं वो किसी को जब टच करते हैं तो उसे फील होता है कि वो कैसी चीज़ है, सॉफ्ट है, हार्ड है, वो फील कर पाता है अपनी हैंड से. टॉमीज टंग हेल्प्स हिम टेस्ट अ सॉर लेमन पील. और जो टॉमी की टंग है वो उसे टेस्ट फील करवाती है कि किस तरह से टेस्ट है, सॉल्टी है, सोर है, बिटर है. तो इस पोएम में हमें बताया है कि लेमन का पील वो टेस्ट कर पा रहा है. ओके. टॉमीज नोज हेल्प हिम स्मेल द फूड ही लाइक्स टू च्यू. जो टॉमी की नोज है वो उसे स्मेल करने में मदद कर रही है, मतलब स्मेल करना किसी भी चीज़ की, हमें जो फ्रेग्रेंस है उसे जब हम स्मेल करते हैं तो वो स्मेल करना उसकी नोज की पावर है. और जो फूड ही लाइक्स टू च्यू, कि कौन सा फूड उसे पसंद आएगा. हम करते हैं ना कि इस फूड में से अच्छी खुशबू आ रही है, हम तभी उसे खाएंगे. तो इसी तरह से द फूड ही लाइक्स टू च्यू. टॉमीज सेंसेस हेल्प हिम थिंक, डिसाइड एंड लर्न टू डू. और जो टॉमी की सेंसेस हैं, ये सारी सेंसेस हैं, उसे हेल्प करती हैं सोचने में, डिसाइड करने में और लर्न करने में. टॉमी हैज़ 5 सेंसेस एज दिस पिक्चर ऑफ हिम शोज. और टॉमी की 5 सेंसेस हैं जैसे कि हमें ये पिक्चर शो कर रही है. अभी हम चलते हैं, पिक्चर की तरफ चलते हैं और हम उसमें ये देखेंगे कि किस तरह से हमारे पास 5 सेंसेस शो कर रही है ये पिक्चर. दिस पिक्चर ऑफ हिम शोज टॉमीज हेल्पर्स, ईयर्स, आईज एंड हैंड्स एंड टंग एंड नोज. और जो ये पिक्चर है ये हमें बता रही है टॉमी के हेल्पर्स, ईयर्स हैं, आईज हैं और हैंड्स हैं, टंग है और नोज है. ये हमारी 5 सेंसेस होते हैं और जिन्हें हम सेंस ऑर्गन्स भी बोलते हैं. सेंस ऑर्गन्स के ऊपर ही ये छोटी सी पोएम है. तो लेट अस लुक एट दिस पिक्चर. एंड इन दिस पिक्चर वन ऑफ द आई इज विंक्ड ऑफ दिस बॉय and tongue is outside. There is lemon in his hand, or he is feeling cat by his another hand, and ear. So there are 5 senses shown in this picture. Or next, let us icon this eye and this ear, this hand and this hand, this tongue and this nose. He can smell. Okay. So these are the 5 senses. Okay, I hope you understand this poem. This is very easy to understand. So thank you students for watching the video, and also please read from book. Okay, thank you.